अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में टोयोटा ओरियन गाड़ी है। इसकी कस्टमर कंप्लेन ये है कि इसकी जो इंजन की आवाज़ है वो नॉर्मल नहीं है, उसमें कोई मसला है। आज इसके इंजन को हम चेक करेंगे और इसी वीडियो में इंजन को बाहर निकालेंगे और उसको देखेंगे, डायग्नोस करेंगे कि उसमें क्या प्रॉब्लम है। हाँ, तो अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा भी इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो हैं वो मिलती रहें। तो इंजन को हमने स्टार्ट किया है और अब इसको हम इंजन की आवाज़ को सुनते हैं। दोबारा स्टार्ट करते हैं इंजन को। वल्लाता ने ये अब स्टार्ट है तो इसकी आवाज़ देखें, आम इंजन की तरह नॉर्मल नहीं है, एक अलहदा सी इसमें आवाज़ आ रही है। अभी थोड़ा एक्सीलेटर देते हैं तो फिर देखना सुनना किस तरह की आवाज़ है। हाँ तो दोस्तों ये आवाज़ इंजन के अंदर से आ रही है। अब हम इंजन को बाहर निकालते हैं और देखते हैं कि इसको क्या मसला है। आवाज़ जो है इस तरह की आवाज़ हो तो इंजन की जो क्रैंक शाफ्ट है उसका मसला होता है, या कोई उसके बैरिंग ख़राब होते हैं, या पिस्टन भी ख़राब हो सकता है, या कनेक्टिंग रॉड वगैरह जो है उसमें कोई मसला हो सकता है। इस तरह की आवाज़ हो तो इंजन के अंदर ही कोई मसला होता है। तो अब इंजन को हम निकाल रहे हैं। ट्रांसमिशन जो है इसका वो यहीं पे रहेगा अपनी जगह पे ही। इंजन को बस हमने अलहदा से बाहर निकालना है। वो आप देख सकते हैं कि क्या कुछ हमने इंजन के साथ खोला है और क्या कुछ जो है यहीं पे रहेगा इंजन रूम के अंदर ही। तमाम बोल्ट्स वगैरह खोलने के बाद तो इंजन को हमने जो है ऊपर जैक लगा लिया है और ये हमने पेचकस की मदद से इसको ट्रांसमिशन से अलहदा किया। तो उसके बाद इसको आहिस्ता आहिस्ता से चारों तरफ से देखकर बहुत आराम से जो है बाहर निकालना चाहिए। हाँ तो अब हम इसको बाहर निकालते हैं तो उसके बाद देखते हैं फिर क्या पोजीशन है इंजन की, क्या मसला इंजन के अंदर। तो अब इसको हम उठाते हैं जैक की मदद से आहिस्ता आहिस्ता, बहुत एहतियात से। चारों साइड पे कुछ भी कहीं पे भी फंस सकता है, कोई वायरिंग वगैरह या कोई भी सेंसर वगैरह या रेडिएटर वगैरह, कुछ भी, कोई पाइप कुछ भी टूट सकता है। इसलिए ये इसके पीछे जो है एक पाइप है हाइड्रोलिक का, 12 नंबर उसको बोल्ट लगा होता है, वो खोलना भूल गए हैं। अब वो बोल्ट खोल लें इसका। ये इसका नीचे से ये देखें क्या सीन है। वो सामने कन्वर्टर नज़र आ रहा है गेयर बॉक्स का। ये जो है बैक साइड पे इंजन की स्टीयरिंग हाइड्रोलिक पंप का बोल्ट लगा होता है पाइप के साथ। अब तो मेरे ख्याल से इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा। उठाते हैं आहिस्ता आहिस्ता से। सब कुछ खोलने के बाद फिर भी इसको, क्योंकि V6 है, थोड़ा बड़ा इंजन है और जगह जो है थोड़ी कम होती है, इसलिए बहुत आराम से फिर भी जो है ना आहिस्ता आहिस्ता से ऊपर उठाया जाता है इसको, बहुत एहतियात के साथ। तो इसी तरह हम निकाल रहे हैं इसको बड़े आराम से। ऊपर से जो बोनट है वो भी जैक को जो है टच हो जाता है। अब थोड़ा सा इसको थोड़ा सा बाहर की तरफ खींचते हैं और उसके बाद फिर ऊपर उठाते हैं। हाँ तो दोस्तों इंजन जो है हमारा बाहर आ गया है। ये देख लें आप, इंजन 2GRF 3500 सीसी है ये और V6 इंजन है। ये टोयोटा की काफ़ी गाड़ियों में है ये। ओरियन में भी यही इंजन है, अवालोन में भी यही है और कैमरी जो है V6 उसमें भी यही इंजन है। इसके अलावा भी काफ़ी गाड़ियों में है ये, प्रीविया वगैरह में, सियाना V6 में यही इंजन है। तो अब इसको हम खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है। ये आप जो है बोनट के नीचे क्या सीन है, या इंजन रूम जो है वो देख ले क्या कुछ। यहाँ पे ये ट्रांसमिशन है, उसके नीचे हमने जैक लगाया हुआ है, सीधा रहे वो, ऑयल वगैरह ना निकले। ड्राइव शाफ्ट उसकी खोली हुई है एक हमने।
रेडिएटर भी खोला है उसका। हाइड्रोलिक जो पंप है वो भी अपनी जगह पे ही है और एसी कंप्रेसर भी अपनी जगह पे ही है। 2009 मॉडल है ये गाड़ी है वो। तो अब हम इंजन को खोलते हैं अंदर से। हाँ तो जी ये हमने इंजन को हेड इसके नहीं उतारे क्योंकि निचले हिस्से में आवाज़ थी, इसलिए हमने सिर्फ ऊपर से इसके वाल्व कवर खोला है क्योंकि टाइमिंग कवर जो है वो वाल्व कवर खोलने के बगैर नहीं खुल सकता। तो उसको खोल के टाइमिंग कवर खोला हमने और फिर उसके नीचे से ऑयल पैन इसके बस खोले हैं और इसकी क्रंक खोली है देखने के लिए कि क्या मसला है इसमें। ये आप देखें तो इसके कनेक्टिंग रॉड के जो बैरिंग है वो तो ठीक है, लेकिन ये जो क्रंक शाफ्ट के बैरिंग है ये देखें आप, पाउडर बना हुआ है। बैरिंग जो हैं बिल्कुल ख़राब हुए हैं। 3 बैरिंग जो हैं वो ज़्यादा ख़राब है। ये देखें इसकी वजह से ये इतना ज़्यादा ख़राब हो गया है कि इसकी क्रंक जो है वो भी डैमेज हो गई है। ये देखें यहाँ से भी। तो अब इस इंजन का जो है क्रंक शाफ्ट चेंज होगी तो या इसका शॉर्ट ब्लॉक ही, मैं वैसे इसका शॉर्ट ब्लॉक मुकम्मल ही तब्दील करूँगा। अब ये बैरिंग देखें ये ख़राब हुए हैं। ये इंजन की आवाज़ जो है मैं आपको दोबारा सुना दूँ, ये आप सुने कि आवाज़ किस तरह की थी इंजन की। हाँ तो ये आवाज़ है इंजन में। तो ये आवाज़ जो है इन बैरिंग की वजह से ही है। ये जो ख़राब हो गए हैं, कहते हैं कि पीसें फिर गई हैं इंजन की, वो ये बैरिंग जो है अपनी जगह से घूम जाते हैं, इनको कहते हैं पीसे फिर जाना। तो आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।